वे भूतपूर्व प्रेमी प्रेमिका थे जो बैठे थे दिन के कगार पर, शाम की ढलान पर, नदी किनारे, उस दिन उस पुराने रेस्तरां में जो अब भी वैसा ही था जैसा 20 वर्षों पहले हुआ करता था। मिले थे वे बरसों बाद और इस बीच बहुत कुछ बदल चुका था। जीवन की आपदाएं भी और बहुत सारी चीजें भूतकाल में जा चुकी थी। कुछ विस्मृति के अंधेरे में गुम हो चुकी थी और कुछ फिलहाल स्मृतियों की सराय में ठहरी हुई थी। उनके बीच करने को कुछ जरूरी और कुछ रुचिकर बातें थी। मसलन मार्क्सवाद के बारे में, हिंदुत्ववादी फासिज्म और हत्याओं के मौसम के बारे में, ब्रेस्ट और वॉल्टर बेन्यामिन के बारे में, तदेउश रूज़ोविच और शिम्बोर्स्का की कविताओं की समकालीनता और कुछ खटकने वाली चीजों और फिर भी उनके प्रिय लगने के कारणों के बारे में, और उस जरूरी काम के बारे में जिसके लिए मिलना मुमकिन हुआ था। घाटी के माहौल और पर्यावरण में आए बदलाव के बारे में भी उन्होंने बातें की, लेकिन उस तरह नहीं जैसे करने को कोई बात ना होने की हालत में वक्त काटने के लिए मौसम की बातें की जाती हैं। ना उन्होंने अपनी ढलती उम्र के बारे में कोई बात की, ना एक दूसरे की सेहत के बारे में कोई दरियाफ्त। ऐसा भी कुछ नहीं कहा कि वे एक दूसरे को याद करते हैं कभी कभी अब भी। ना ही ये बताया कि अब भी वे फिक्रमंद रहते हैं एक दूसरे को लेकर। ना ही ये राज जाहिर किया कि वे इस मुलाकात को लेकर कुछ उतावले और कुछ खुश और कुछ उदास भी थे। ऐसा भी कोई बात नहीं हुई कि ऐसा क्यों हुआ और वैसा क्यों हुआ गुजर चुके दिनों में। ऐसी भी कोई बात नहीं हुई कि ऐसा क्यों हुआ और वैसा क्यों हुआ गुजर चुके दिनों में। उसकी कोई गलती थी या नहीं। बस इतना जरूर था कि बरसों जहां बैठते रहे थे उस पुराने रेस्तरां की कॉफी की उसी पुरानी गंध के साथ उपस्थित होता रहा अदृश्य सा उनका भूतपूर्व प्यार अभूतपूर्व रूप में। बीच बीच में कुछ कुछ देर को वहां उस शाम जिसे आगे बहुत दिनों तक याद रखा जाना था, या शायद हमेशा। जिंदगी की तमाम भागदौड़ और मुश्किलात और आशुफ्तगियों के बीच। कविता कृष्णा पल्लवी जी की ये कविता है। मैंने कुछ दिनों पहले पढ़ी थी, अब मेरे दिल को छू गई। मुझे लगा मुझे इसे पढ़ना चाहिए, मैंने संभाल के रख लिया। फिर मैं अपनी व्यस्तताओं में कहीं खो गया। फिर मुझे अचानक इसकी याद आई। मुझे लगा ये तो मुझे आपको सुनानी चाहिए। आज के दौर में इस तरीके की कविताएं भी हमें सुननी चाहिए, जानना चाहिए। चलिए ना, इश्क करते हैं।